हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, वेलकम टू यूके एसएससी क्रैकर। तो वीडियो वीपीडीओ जो ग्राम विकास अधिकारी है उसके एग्ज़ाम हो चुके हैं और इसमें हम जानेंगे कि किन किन पदों में आपको कंप्यूटर का सर्टिफिकेट देना होगा और किन किन में आपको टाइपिंग टेस्ट वो रहेगा। ठीक है, जो कंप्यूटर का सर्टिफिकेट रहता है वो सीसीसी सर्टिफिकेट मान्य रहेगा। ठीक है, सबसे पहले पद देख लेते हैं कि किन में अनिवार्य रूप से मांगा गया है और किन में आपको नहीं देना होगा। ठीक है, सबसे पहला जो पद रहेगा वो है आपका सहायक समाज कल्याण अधिकारी। ठीक है, कुल पद आपके 35 रहेंगे और इसमें सिर्फ आपकी शैक्षणिक योग्यता सिर्फ ग्रेजुएशन मांगा गया है। ठीक है, किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से होना चाहिए। इसके बाद दूसरा पद देख लेते हैं, यह आपका छात्रावास का। कुल पद आपके 3 रहेंगे और इसकी जो शैक्षणिक योग्यता है वो सिर्फ मान्यता प्राप्त आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए। ठीक है, तीसरा पद है सहायक समीक्षा अधिकारी। इसका कुल 1 पद है। ठीक है, इसमें वेतनमान भी अच्छा खासा है, 1,12,400 से ऊपर का। और इसमें सिर्फ आपको इसमें कंप्यूटर का टाइपिंग टेस्ट भी रहेगा और आपकी ग्रेजुएशन भी होनी चाहिए। जो आपकी टाइपिंग टेस्ट हिंदी में रहेगी वो न्यूनतम 4,000 की डिप्रेशन प्रति घंटे की गति होना अनिवार्य है। ठीक है, इसमें आपका टाइपिंग टेस्ट मांगा गया है। ठीक है, दूसरा पद देख लेते हैं, सहायक समीक्षा अधिकारी। इसमें 2 पद हैं और इसमें भी आपका टाइपिंग टेस्ट रहेगा। ठीक है, टाइपिंग टेस्ट वही है, 4,000 प्रति घंटे की स्पीड होनी चाहिए। विंडोज़ और इंटरनेट इसकी आपको अच्छा ज्ञान भी होना चाहिए। ठीक है, इसमें आपको सीसीसी सर्टिफिकेट भी देना हो सकता है। ठीक है, इसमें लिखा तो नहीं है लेकिन इंग्लिश और कंप्यूटर में आपकी टाइपिंग स्पीड मांगी गई है। इसके बाद देख लेते हैं सहायक चकबंदी अधिकारी। इसके कुल 4 पद हैं और इसमें आपको मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन होना चाहिए। ठीक है, इसमें आपका टाइपिंग टेस्ट और कुछ भी नहीं मांगा गया। ठीक है, समीक्षक के कुल 1 पद है और इसमें भी आपको सिर्फ ग्रेजुएशन होना चाहिए। ठीक है, और है आपका डाटा एंट्री ऑपरेटर। ठीक है, इसके कुल 9 पद हैं और इसमें आपको ग्रेजुएशन है और बस ग्रेजुएशन ही मांगी गई है। इसमें भी आपका कुछ भी कंप्यूटर का सर्टिफिकेट और ये नहीं मांगा गया है। ठीक है, इसके बाद देख लेते हैं ग्राम पंचायत विकास अधिकारी। ठीक है, 292 पद हैं इसके और इसमें अलग अलग जो डिस्ट्रिक्ट रहता है, अल्मोड़ा, बागेश्वर, इनमें आपके पद विभाजित हैं। ठीक है, चमोली हो गया, चंपावत हो गया, नैनीताल हो गया, इनमें आपके पद रहेंगे। ठीक है, ये सब हमारे जनपदों के रहेंगे। ठीक है, इसमें आपका क्या मांगा गया, इसमें आपको ग्राम पंचायत विकास अधिकारी के पद की कंप्यूटर की न्यूनतम, देखिए इसमें मांगा गया है सीसीसी सर्टिफिकेट। ठीक है, सीसीसी सर्टिफिकेट मांगा गया है, प्रमाण पत्र धारक होना चाहिए तभी आप इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, पहले तो आपको ग्रेजुएशन होना चाहिए और दूसरा आपके पास सीसीसी सर्टिफिकेट जो कंप्यूटर का होता है वो आपके पास होना चाहिए। ठीक है, कॉन्सेप्ट इन कंप्यूटर कोर्स। ठीक है, ये आपके पास होना अनिवार्य है। ठीक है, सुपरवाइज़र की पोस्ट है, ये सिर्फ महिलाओं के लिए। इसकी वीडियो मैंने डिटेल बना रखी है, आप देख लेना। ठीक है, इसमें 34 पद हैं और इसमें भी सिर्फ आपका ग्रेजुएशन ही मांगा गया है। ठीक है, या तो आपने ठीक है समाज शास्त्र से करा हो या गृह विज्ञान से करा हो, ये इसमें और बाल विकास के साथ कला मतलब आर्ट्स बीए कुछ भी चलेगा। ठीक है, बस ग्रेजुएशन होना चाहिए। ठीक है, मान्यता प्राप्त होना चाहिए। ठीक है, इसके बाद देख लेते हैं। ठीक है, ये है आपका हॉस्टल इंचार्ज। इसके 16 पद हैं, इसमें आपको सिर्फ ग्रेजुएशन मांगा गया है। ठीक है, किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से। इसके बाद है सहायक स्वार्थी। इसमें आपको क्या मांगा है, इसके ग्रेजुएशन ही मांगा है और हिंदी व इंग्लिश भाषा में पढ़ने लिखने और बात करने की पूर्ण क्षमता रखता हो। ठीक है, और कंप्यूटर का ज्ञान भी हो। ठीक है, तो इसमें कंप्यूटर टेस्ट तो कहा तो गया नहीं है लेकिन ज्ञान होना अनिवार्य है। इसके बाद देख लेते हैं सहायक प्रबंधक उद्योग। इसके कुल 70 पद रहेंगे और इसमें जो मांगा गया है, ठीक है, इसमें ग्रेजुएशन और किसी भी विश्वविद्यालय से आपको बीटेक होना चाहिए। ठीक है, बीटेक जैसे मैकेनिकल से मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ठीक है, और इलेक्ट्रॉनिकल, अलग अलग जो डिवीज़न रहते हैं, फैशन डिज़ाइनिंग, और ये आपके होना अनिवार्य है। ठीक है, और इसके बाद ये देख लेते हैं कि ग्राम विकास अधिकारी, इसके कुल 381 पोस्ट हैं। ठीक है, 381। ठीक है,
टोटल आपके काफ़ी अच्छी जो पद हैं वो ग्राम विकास अधिकारी में रहेंगे। अलग अलग जनपद हैं, बागेश्वर, चमोली, चंपावत, देहरादून, हरिद्वार, ठीक है। तो इसमें क्या सीसी सर्टिफिकेट मांगा गया है वो देख लेते हैं, ठीक है। इसमें आपका सिर्फ क्या मांगा है, ग्रेजुएशन किसी भी मान्यता प्राप्त से, ठीक है। तो बहुत कम पोस्ट हैं जिनमें आपकी सीसीसी सर्टिफिकेट मांगा गया है, इसके बाद कोई भी पोस्ट नहीं है, ठीक है। तो आप लोगों को टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। आपका अगर कंप्यूटर का डिप्लोमा या वो नहीं है, जो सर्टिफिकेट वो नहीं है, या आप टाइपिंग टेस्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो कुछ ही पद हैं जिनमें आपकी टाइपिंग टेस्ट मांगी गई है। तो आप और पदों के लिए जाइए, ग्राम विकास अधिकारी के लिए जाइए, इसमें काफ़ी अच्छे पद हैं और इसके लिए आप फाइट करिए, ठीक है। अगर आपकी अच्छी मेरिट बनती है तो आप इसके लिए जाइए, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आपको कोई भी सुझाव या कुछ भी पूछना हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। थैंक यू फ्रेंड्स, हैव ए नाइस डे।